यह है डाबर का सतोपलादी चूर्ण। यह सर्दी खांसी में बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। होम रेमेडी के रूप में इसे आप यूज़ कर सकते हैं। सर्दी खांसी में बच्चे बड़ों दोनों को दे सकते हैं। बच्चों के लिए हाफ चम्मच से कम और बड़ों के लिए हाफ चम्मच ही काफ़ी है। 2 टाइम इसे ज़रूर दें और हनी के साथ। डाबर का ही हनी का यूज़ किया है मैंने। और इसे देने के बाद आधा घंटा तक पानी न पीने दें। और इसे आप गर्म पानी में घोलकर भी इसे आप पी सकते हैं, उसमें हनी या गुड़ ऐड करके। ये इस मेडिसिन से जितना भी पुराना खांसी हो ये एकदम ठीक हो जाता है। इसे आप ज़रूर ट्राई करें। आपको डॉक्टर के पास जाने का ज़रूरत नहीं होगा और ये मेडिसिन आपको कोई भी आयुर्वेदिक दुकान में मिल जाएगा। वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक यू।